So today we are going to start a new chapter, that is a dog flash, chapter number 8 in your book. Chapter number 8. आपने कुछ नहीं करना, आपने इधर देखना. Yes everyone, look at the screen and side by side whatever I am going to explain it, you have to underline it from the book, okay? So page number 85, Adobe Flash CSS. So which version firstly we are going to use? Yes, right down. Question banao ye side by side. Name the version of Flash that we are going to use. Yes. Or which we are currently using, that is CS6. The version of Flash is CS6. Clear? This is the version of the Flash. Okay. So you people have seen so many animated movies. Yes. You have seen the cartoon movies, animated movies. Can you tell any examples? Okay. Or. So all the animated movies, the movies that you watch, that is built, or you can say built with the help of some animation software. Okay, वो animation software की help से वो movies बनी होती हैं. The same way Flash is also animation software. Clear है? Flash क्या है? It is an animation software which is used to develop animated movies. तो ये movies बनाने में helpful रहता है. To underline it from the book. Examples of some animated movies, Google Doodle. This is a software actually. Bal Ganesha, Hanuman, Jumbo. You have all seen these kind of movies, right? So these are built with the help of some animation software. So agar aapko puchhi jaye examples, so you have to write these examples. Okay. Next, Flash is the widely used animation software. Last line mein underline karo. It is an animation software. Now, who developed the Flash? Adobe system. Underline it. Flash was built by Adobe system. It provides an easy way to create an animation that consists of images, sounds, videos, and you can also give effects to the video with the help of the animating software. Clear, Harmeet? Done. Yes, bachche, last. Okay. Now, Flash also allows you to develop interactive websites. You can develop computer games with the help of the Flash software. Some animated advertisements you can make. Okay. Now, how to start a Flash? Write down the question here. Steps for starting this Flash. Start all programs, Adobe Flash Professional CS6. What is the method or what is the command? Start all programs, Adobe Professional CS6. So once you will follow these steps, the Flash window will open. Okay, Flash window open ho jayegi. अब फ्लैश विंडो जब ओपन होगी तो उसके अंदर आपने जब न्यू फ्लैश डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो उसकी कमांड है फाइल मेन्यू न्यू ऑप्शन. Command is File Menu New Option. Underline on the next page. To start working with the Adobe Flash for creating the new Flash file, the command for creating the new Flash file is File Menu New Option. File Menu New Option. So when you will click on the File Menu New Option, you will get new document window. Underline. कौन सी विंडो अपियर होगी? न्यू डॉक्यूमेंट विंडो विल अपियर. ओके, न्यू डॉक्यूमेंट विंडो विल अपियर. अब इसके अंदर आपके पास काफी चीजें हैं. जब न्यू विंडो डॉक्यूमेंट अपियर आपके पास हो जाएगा, इसमें जनरल टैब के अंदर आपने एक्शन स्क्रिप्ट 3.0 पे क्लिक करना है. वेयर यू हैव टू क्लिक एक्शन स्क्रिप्ट 3.0. सो वेट, आई जस्ट शो यू द विंडो. OK,
Okay, so this is the Adobe Flash. This is the CS3 version, but hardly कोई खास difference नहीं है. Almost all the options are same. So you can see here Action Script 3.0. ये सबको visible हो रहा है? Yes. Action Script 3.0. You have to click here. Now this is a Flash interface. The window that you are viewing on the screen, this is called the Flash interface. Here the question is, what are the components of Flash window? So we are going to discuss that in detail. मैं आपको यहीं पे side by side बताऊंगी and you have to mark it from the book. Okay. So this is the Flash window. First component is the stage. Now what is the stage? You can see this white area. ये white area आपको दिख रहा है? This is called a stage in a Flash window. Okay. इसको हम क्या बोलते हैं? Stage. Now stage is the actual area where we will work. हमने जितना भी काम करना है, हमने कुछ इंटरैक्टिव स्टोरीज बनानी है, हमने कुछ एनिमेशन लगानी है, हम कुछ ड्रॉ कर रहे हैं, कुछ इफेक्ट्स दे रहे हैं, ऑल द थिंग्स विल बी डन ऑन द स्टेज. सो स्टेज इज द एक्चुअल एरिया, और यू कैन सी अ वाइट एरिया वेयर वी आर गोइंग टू क्रिएट अवर एनिमेशन. स्टेज इज क्लियर? किसको स्टेज बोलते हैं? अंडरलाइन इट फ्रॉम द बुक नाउ. अ लार्ज वाइट एरिया इन द फ्लैश विंडो इज कॉल्ड स्टेज. It is a space or drawing board where we can create a graphics and animation. Okay. Next component is timeline. अब मेरा देखो माउस पॉइंटर कहाँ पे है? This thing is called timeline. आपको ये दिख रही है? Lines दिख रही है? नितार्थी इधर देखो. This is called a timeline. Timeline के अंदर बच्चे frames होते हैं. अब देखो मैंने इसके ऊपर रखा तो frame आ रहा है. ये ऊपर जितने भी नंबरिंग दे रखे हैं सारे फ्रेम हैं. जैसे फर्स्ट फ्रेम, देन सेकंड फ्रेम, थर्ड फ्रेम, फोर्थ फ्रेम, फिफ्थ फ्रेम. फाइव फाइव के गैप पे नंबरिंग आ रही है. ओके, देन सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, सो ऑन. ये ऐसे सारे आपके फ्रेम्स चलते जा रहे हैं. ठीक, ये सारे फ्रेम्स हैं. हरमीत इधर देख लो, नीचे क्या देख रहे हो? डेमो में इधर दे रही हूँ आपको. क्लियर है? ये सारे क्या है? फ्रेम. फ्रेम मींस वेयर वी विल एक्चुअली वर्क. अभी ये एम्प्टी फ्रेम्स हैं, ब्लैंक फ्रेम्स हैं. जिस भी फ्रेम के ऊपर आप कुछ कंटेंट डालोगे, दैट फ्रेम विल एक्ट एज अ की फ्रेम. पहले एम्प्टी फ्रेम क्या होगा? खाली है, जिसके अभी कोई कंटेंट नहीं है. कंटेंट नहीं है तो उसको क्या बोलते हैं? फ्रेम. अगर मैं किसी फ्रेम के ऊपर कंटेंट डाल दूंगी, I will add some content, तो वो फ्रेम क्या बन जाएगा? की फ्रेम. आपको पता कैसे चलेगा कि की फ्रेम और फ्रेम कौन सा है? फ्रेम ब्लैंक रहेगा. व्हाइट आपको दिख रहे छोटे छोटे से रेक्टेंगल्स, इट इज एम्प्टी, दिस इज फ्रेम. लेकिन जब मैं इस पे कोई काम करूंगी तो यहाँ पे आप देखना ब्लैक कलर हो गया. तो मीन्स मैंने कुछ कंटेंट ऐड किया. तो दिस विल बी अ की फ्रेम. की फ्रेम विल बी इंडिकेटेड बाय अ ब्लैक, और जो फ्रेम है वो आपका ट्रांसपेरेंट व्हाइट ही आ रहा है. क्लियर? फ्रेम एंड की फ्रेम. नाउ अंडरलाइन. टाइमलाइन इज प्लेस्ड एट द बॉटम ऑफ द विंडो. ये वर्जन के अकॉर्डिंगली है. CS6 में बॉटम पे आता है, CS3 में ऊपर आ रहा है. ठीक है. इट कंसिस्ट ऑफ वेरियस लेयर्स, फ्रेम एंड प्ले है. ये पूरा का पूरा क्या है? टाइमलाइन है. ठीक है. टाइमलाइन क्या कह रही है? कंसिस्ट ऑफ फ्रेम. ये सारे फ्रेम्स थे, दीज ऑल आर फ्रेम. इट कंसिस्ट ऑफ लेयर्स. तो साइड पे देखो, यहाँ पे लेयर्स आ रही हैं. दीज आर कॉल्ड द लेयर्स. हम लेयर्स पे ही काम करेंगे फ्लैश के अंदर. एंड वन, यू कैन सी दिस रेड कलर मार्कर. विजिबल रेड कलर मार्कर, इसको बोलते हैं प्ले हेड. इसको बोलते हैं प्ले हेड. सो टाइमलाइन कंसिस्ट ऑफ फ्रेम, प्ले हेड एंड लेयर्स. क्योंकि इस पूरे पैनल को क्या बोलेंगे? टाइमलाइन पैनल. क्लियर हो गया? ये चीज क्लियर है. नेक्स्ट, फ्रेम. जितनी भी एनिमेशंस हैं दैट आर क्रिएटेड विद द हेल्प ऑफ द फ्रेम्स ओनली. अ स्मॉल रेक्टेंगुलर सेल्स ऑन द टॉप ऑफ द टाइमलाइन. नाउ यू कैन सी छोटे छोटे रेक्टेंगल्स आपको दिख रहे हैं. दीज आर कॉल्ड अ फ्रेम. ईच फ्रेम हैज अ नंबर. दिस आई ऑलरेडी टोल्ड यू, हर फ्रेम के ऊपर एक नंबर आ रहा है. 1, 2, 3, 4, 5, 6 लाइक सो ऑन, राइट. Now the total time of the animation is divided into these frames. These are actually seconds, you can say. 1 second, 2 second, 3, 4, 5. अब पूरी मूवी सपोज करो मेरी 75 seconds की बन रही है. ठीक है, यहाँ तक एक पूरा बन गया. तो मीन्स ये पूरा क्या है?
75 सेकंड्स का एक मैंने की फ्रेमिंग सर्च किया जिसमें 75 फ्रेम्स लग रहे हैं, मींस 75 सेकंड्स लग रहे हैं एक मूवी क्रिएट करने में. इस अकॉर्डिंग हमारी जो ड्यूरेशन है, लेंथ ऑफ सम इमेज और लेंथ ऑफ सम मूवी, यू कैन से इट्स एनिमेटेड टाइम. क्लियर? टाइमिंग्स कैसे हो रहे हैं वो कहां से हमें पता चल रहे हैं? फ्रॉम अ टाइमलाइन. कहां से आपको टाइमिंग्स जज हो रहे हैं? टाइमलाइन से आपको सीक्वेंसिंग ऑफ टाइमिंग्स पता चलेंगे. ओके, नेक्स्ट की फ्रेम. की फ्रेम्स आर द स्पेशल टाइप ऑफ फ्रेम. क्या बताया मैंने? की फ्रेम मतलब जब आप फ्रेम के ऊपर कोई कंटेंट को एड करते हैं तो वो क्या बन जाएगा? की फ्रेम. इट इज इंडिकेटेड बाय अ ब्लैक डॉट. इट इज इंडिकेटेड बाय ब्लैक डॉट. ओके, सो विच कैन चेंज द प्रॉपर्टीज ऑफ द ऑब्जेक्ट. आपने जितना भी काम करने आप सभी काम कर सकोगे अगर आपने की फ्रेम बनाया होगा. फ्रेम पे नहीं कर पाओगे, फ्रेम को पहले की फ्रेम बनाना पड़ेगा. सो व्हाटसोएवर वर्क यू विल डू, फर्स्टली द फ्रेम इज टू बी कन्वर्टेड इनटू अ की फ्रेम. ओके, सो वी कैन इजिली ड्रैग अ की फ्रेम इन द टाइम लाइन टू चेंज द लेंथ. उसके अकॉर्डिंगली आपका लेंथ और ड्यूरेशन सब कुछ चेंज होता जाएगा. ओके, द नेक्स्ट कॉम्पोनेंट आर द लेयर. सो दीज आर द लेयर. ये लेयर पैनल है, आप इसमें जितनी मर्जी नंबर ऑफ लेयर्स को ऐड करो, जितनी मर्जी लेयर्स को डिलीट करो. अगर आपने लेयर को मॉडिफाई करना है तो हियर यू कैन सी दिस पेंसिल आइकन. दिस मींस यू कैन मॉडिफाई द लेयर नेम. ओके, सो अगर आपको लेयर इंसर्ट करनी है, अभी बाय डिफॉल्ट कितनी लेयर आ रही है? लेयर वन. राइट डाउन बाय डिफॉल्ट हाउ मेनी लेयर्स आर देयर? वन लेयर ओनली. By default, how many layers are there? One layer. One layer. And what is the by default name of that layer? Layer one. By default, क्या name आ रहा है? Layer one. Layer one. So by this way, I can change my layer name. For example, मैंने यहाँ पे लिख दिया sir. पहले क्या आ रहा था? लेयर वन. मैंने लेयर वन को चेंज करके क्या बना दिया? सर. तो यू कैन चेंज द नेम ऑफ अ लेयर. बाय डिफॉल्ट क्या नेम आएगा? लेयर वन. बट वी कैन चेंज द नेम ऑफ अ लेयर. ओके, सो वी कैन इंसर्ट एज मेनी नंबर ऑफ लेयर्स. सी, मैं लेयर्स को ऐड कर रही हूँ. आई एम इंसर्टिंग न्यू लेयर्स. सिमिलरली आई कैन डिलीट द लेयर्स ऑल्सो. प्रैक्टिकल देखो इधर, मैंने लेयर्स यहाँ से ऐड करी है और यहीं से मैं लेयर्स को डिलीट कर रही हूँ. ओके, द थिंग इज जब आप लेयर्स ऐड करोगे तो जो बाय डिफॉल्ट लेयर थी वो सबसे नीचे चले जाएगी. जो लेयर आप इंसर्ट करते जा रहे हो वो ऊपर टॉप पे आती जाएगी. द लेयर विल बी एट द टॉप ऑफ अ प्रीवियस लेयर. तो प्रीवियस लेयर नीचे जाती जाएगी, न्यू लेयर उसके ऊपर ऐड होती जाएगी. क्लियर? सो यू कैन डिलीट इट ऑल्सो. तो लेयर टू, लेयर थ्री, लेयर फोर, लेयर फाइव, नेक्स्ट लेयर्स आती जाएंगी इन सीक्वेंस. ओके, अगर मैंने बीच में से 5-6 डिलीट कर दिया तो ये नहीं कि 5-6 ही आएगा, वो 7-8 इंसर्ट करेगा. 5-6 तो हमने डिलीट करी है ना, बट 7-8 विल बी न्यू वन. ओके, द लेयर्स आर क्लियर. नाउ लेयर्स होती क्या है? दीज आर एक्चुअली लाइक द मल्टीपल फिल्म फ्रेम्स दैट अपीयर्स ऑन द स्टेज. The layers are stacked on the top of one another. Stacked on the top of one another means एक के ऊपर एक layer insert होती जाएगी. The new layer will be on the top. The previous layer will be at the bottom. ठीक है? Each layer contain its own timeline. हर layer का अपना timeline होगा. अब यहाँ पे देखो मैंने layer insert करी है, तो देखो हर layer के सामने एक अपना ही timeline बनता है. हर layer का अपना ही timeline होगा. Individually, okay. So when we open a flash document, how many layers is contained by default? One layer. What is the name of that layer? Layer one. In order to modify that layer, we will have pencil icon on that layer. हर उसके ऊपर देखो आपको pencil icon मिलेगा. Okay, जिसको भी आपने change कर दिया. So we can add more layers to manage the animation in a document. नेक्स्ट प्ले हेड मैंने आपको बताया था. दिस इज द रेड कलर मार्कर जो कि प्ले हेड होते हैं हमारा. तो इट इंडिकेट्स द करंट फ्रेम ऑन द स्टेज. जिसके ऊपर भी मैं रखूंगी वो मेरा करंट फ्रेम बन जाएगा, एक्टिव फ्रेम बन जाएगा. ओके, प्ले हेड इज अ रेड कलर मार्कर ऑन द फ्रेम एंड इट इंडिकेट्स द करंट पोजीशन ऑफ द
फ्रेम, फ्रेम पोजीशन कौन सी होगी जिस पे मेरा माउस पॉइंटर होगा। अब जैसे मैंने इस पे रखा है तो ये मेरा 37 फ्रेम बन गया। क्लियर है? प्ले हेड इज क्लियर, अंडरलाइन कर लो। इट इंडिकेट द करंट फ्रेम ऑन द स्टेज, इट मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। अब प्ले हेड चलेगा कैसे, देखो प्ले हेड को मैंने सेकंड फ्रेम पे रखा है, लास्ट की फ्रेम मेरा 75 पे इंसर्ट किया था मैंने, मैंने 2 पे इसको रखा है, जब 1 पे रखा है आई विल सिंपली प्रेस एंटर की फ्रॉम द कीबोर्ड। अभी कोई मूवी नहीं, अभी ये सब खाली पड़ा है, इसलिए अभी सिर्फ खाली फ्रेम भी मूव हो गया। चलेगी कैसे मूवी आपकी, मैंने एंटर प्रेस किया, इट इज मूविंग, माय प्ले हेड इज मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट नाउ। It will move till the last frame only. Last frame कौन सा था, जहाँ पे मेरे key frame insert किया था, 75th frame. This is a movie title. अभी मैंने कुछ बनाया नहीं है ना, I have not added any content. हम animations बनाएंगे, कैसे बनाएंगे? For example, first frame पे मैंने kite draw करी है और 75th frame पे मैंने जाके उसको stop किया, तो वो kite आपको दिखेगी कि fly कर रही है, वो fly कर रही है, मतलब वो animation है बस, एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होके गई है प्ले हेड के थ्रू। ओके, सो दैट इज द वर्किंग ऑफ प्ले हेड। क्लियर हो गया प्ले हेड का मीनिंग? नेक्स्ट कंपोनेंट इज प्रॉपर्टीज विंडो। नाउ सी, दीज आर कॉल्ड द टूल्स। ये आप लेफ्ट साइड पे देखो, ये आपके पास एक टूल्स पैनल आ रहे हैं। तो The tools are categorized into the four subcategories. सबसे पहले tool section आ रहा है। Tool section में आपके पास कौन कौन से tools आएंगे, which will helpful for drawing, for painting. अब ये देखो, ये सारे drawing और painting वाले। Line tool से आप draw करोगे, rectangle tool से draw कर रहे हो, brush से आप color करोगे, pencil tool से you can draw. So these are called the tools section, which will have the tools for drawing, painting and selection. सेकेंड कैटेगरी है व्यू, व्यू वाला ये कैटेगरी है जिसमें हैंड टूल आएगा, जूम टूल आएगा, ठीक है? तो व्यूइंग मतलब दैट अलाउज यू टू व्यू द डॉक्यूमेंट, व्यू द ऑब्जेक्ट्स प्रॉपर्ली। आइदर आप उसको जूम करके देख रहे हो, या आप उसको एक जगह से दूसरी जगह पे मूव कर रहे हो यूजिंग अ हैंड टूल, राइट? द थर्ड कैटेगरी इज द पेंट। ये पेंट सेक्शन है जिसके अंदर कौन कौन से टूल्स आ रहे हैं, इंक बॉटल, पेंट बकेट, eye dropper and eraser. This is a color section that helps you to color, fill a color or to set the outline color of the object. आपने एक line लगाई है तो line के अंदर तो सिर्फ outline ही लगेगी, fill color तो नहीं होगा, but अगर आपने rectangle draw किया तो rectangle का outline color भी set करेंगे और उसके अंदर का fill color भी set करेंगे. Clear? So these are the color tools. The fourth category is the option section. ऑप्शन सेक्शन क्या होते हैं, अगर आपने कोई भी टूल सिलेक्ट किया है उस टूल के रिलेटेड सब टूल्स ओपन होते हैं, उसके मॉडिफायर्स ओपन होते हैं, दैट इज कॉल्ड द ऑप्शन सेक्शन। फॉर एग्जांपल, अब मैंने यहाँ पे पेंट बकेट लिया, आप देखो पेंट बकेट के नीचे ही यार ब्लैक एंड व्हाइट आपको करना है या आपको स्वैप कलर्स करने हैं। फॉरग्राउंड कलर को बैकग्राउंड से चेंज कर दो, बैकग्राउंड को फॉरग्राउंड से चेंज कर दो, ब्लैक एंड व्हाइट। ये पेंट बकेट को मैंने किया था, पेंट बकेट के नीचे सब मॉडिफाइड ओपन है, तो दीज आर दी ऑप्शंस, मतलब उस टूल की कौन कौन सी ऑप्शंस है, क्लियर? कौन से टूल की कौन कौन सी ऑप्शंस है, दिस इज दी ऑप्शन दैट इज कॉल्ड मॉडिफायर्स ऑफ अ पर्टिकुलर टूल। हर टूल के रिलेटेड मॉडिफायर्स ओपन है, क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहाँ पे इंक बॉटल ले रही हूँ तो इसके मॉडिफायर्स अलग से आ रहे हैं, हैंड टूल के अलग से आएंगे, इरेजर टूल के नीचे देखो अलग से आ रहे हैं। So these are the eraser modifiers, options for the eraser tool. Clear है modifiers? Tools की categories चारों clear हो गई हैं। कौन-कौन से? Tool section, view, color and option. Right? अब आपके पास से component रह गया, that is properties panel. Properties panel में बच्चे क्या होते हैं, आपने कोई भी tool select किया, हर tool के related नीचे कुछ properties enable होती हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने अब यहाँ पे लाइन टूल लिया है, तो यू कैन सी द प्रॉपर्टीज फॉर द लाइन टूल विल इनेबल। जैसे मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल लिया है तो यहाँ पे जो उसकी प्रॉपर्टीज इनेबल होंगी, ये रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज आ रही है। देखो जहाँ पे मेरा माउस पॉइंटर है, लुक एट द बॉटम सेक्शन, लुक हियर। अगर मैंने यहाँ पे लाइन टूल सिलेक्ट किया है तो लाइन की प्रॉपर्टीज अपियर होंगी नीचे। लाइन की प्रॉपर्टीज कौन कौन सी होंगी,
सोचो लाइन का कलर होगा, लाइन का स्टाइल होगा, आप डैश लाइन ले रहे हो, सॉलिड लाइन ले रहे हो, डॉटेड लाइन ले रहे हो, फिर उसका साइज होगा, साइज मतलब कितनी मोटी लाइन रखनी है, थिकनेस ऑफ दी लाइन, जैसे हम एचआर करते थे इन एचटीएमएल, ठीक है, द सेम वे। अगर मेरे को रेक्टेंगल यहाँ से चूज करना है तो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज आ जाएंगी, उसका आउटलाइन कलर, फिल कलर, कितना थिकनेस, कौन सी लाइन का स्टाइल, तो हर टूल के रिलेटेड आपको क्या मिलेंगी, प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज कहाँ पे इनेबल होंगी, प्रॉपर्टीज विंडो पे। वेयर द प्रॉपर्टीज विल इनेबल, ऑन द राइट, सो जो भी आपकी प्रॉपर्टीज है दैट इज इन द प्रॉपर्टीज विंडो। हर टूल की सिलेक्टेड अपनी खुद की प्रॉपर्टीज होंगी, दीज आर नॉट द कॉमन प्रॉपर्टीज। विच एवर द टूल यू विल सिलेक्ट, अ सिलेक्टेड टूल प्रॉपर्टीज विल अपीयर। क्लियर, अब जैसे मैं सिंपल यहाँ पे एक लाइन लगा रही हूँ और लाइन का देखो यहाँ से थिकनेस है, तो आई कैन चेंज दी थिकनेस ऑफ अ लाइन, कितनी आपको थिक रखनी है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे 3.5 उसका साइज लिया है और यहाँ पे लाइन का स्टाइल आ रहा है, दीज आर दी, दीज आर दी स्टाइल ऑफ अ लाइन। ओके, सो हेयर यू कैन चूज द कलर ऑफ दी लाइन, की आपको किस कलर की लाइन लगानी है। सो द प्रॉपर्टीज ऑफ दी लाइन, How to select? Is it clear? अब मैं यहाँ पे इसको change कर देती हूँ, so this is another type of line. अब इसकी thickness और बढ़ा देते हैं, color I'm going to change. So change the line style also. So see, this is another kind of line. तो ये सारी properties आप हर tool के नीचे properties window से select करेंगे. You will change. Okay? Any doubt till now? Till page number 88. Any doubt to anyone? For playing the movie, sequencing of frames. Okay. Now next is how to set document properties. Set document properties. Properties कैसे set करनी है आपने flash document की? So see here. Go to the file menu. Go to the new. आपसे दोबारा पूछ रहे एक्शन स्क्रिप्ट 3.0, तो ये आपके पास न्यू ओपन हो गया। अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो अंडरलाइन द कमांड हियर फॉर मॉडिफाइंग द डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज, द कमांड इज मॉडिफाई मेन्यू डॉक्यूमेंट ऑप्शन। कमांड को अंडरलाइन करो, मॉडिफाई मेन्यू डॉक्यूमेंट ऑप्शन, द शॉर्टकट की इज कंट्रोल प्लस जे। अगर डॉक्यूमेंट की प्रॉपर्टीज आपको चेंज करनी है तो आप क्या लगाओगे, कंट्रोल प्लस जे, एंड दी कमांड इज मॉडिफाई मेन्यू डॉक्यूमेंट ऑप्शन। चाहे आप कमांड ले लो, मॉडिफाई मेन्यू में डॉक्यूमेंट ऑप्शन कर लो तो भी डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज विंडो विल अपीयर, और आइदर यू कैन सिंपली प्रेस द शॉर्टकट की दैट इज कंट्रोल प्लस जे। Here it will ask for the dimensions of the stage, कि आपको स्टेज का हाइट एंड विड्थ कितना रखना है। So you can set the dimensions here in the pixel format, height कितनी रखनी है, विड्थ कितनी रखनी है, तो मैं यहाँ पे 500 by 500 का एक स्टेज क्रिएट कर रही हूँ। अभी मैंने आपको बोला है प्रैक्टिकल करने के लिए, बोला है पहले देख लो प्रॉपर्टीज कैसे चेक करनी है। नेक्स्ट यू विल सेट द बैकग्राउंड कलर। अभी स्टेज का बैकग्राउंड कलर क्या आ रहा है बाय डिफॉल्ट, व्हाइट, सो यू कैन सेट द बैकग्राउंड कलर ऑफ द स्टेज फ्रॉम हियर। फॉर एग्जांपल मैंने ये ले लिया, फ्रेम रेट पर सेकंड, कितने फ्रेम रेट पर सेकंड चले, तो हम नॉर्मली 24 फ्रेम्स पर सेकंड मानते हैं कि एक सेकंड में कितने फ्रेम्स आपके एक्टिवेट हो, दैट इज 24। ओके, दिस इज द बाय डिफॉल्ट फ्रेम्स पर सेकंड है। क्लियर है, बैकग्राउंड कलर आपने यहाँ से सेट कर लिया, देन यू हैव टू सेट द हाइट एंड विड्थ ऑफ अ स्टेज। एनी डाउट यहाँ तक, क्लियर है, सो फाइनली क्लिक ऑन द ओके बटन, सो दिस इज योर स्टेज। सो दिस वे आपका बाय डिफॉल्ट कलर व्हाइट आ रहा था, सो यू कैन चेंज द कलर ऑफ अ बैकग्राउंड कलर ऑफ अ स्टेज। अब इसके ऊपर आपने जो भी ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, फॉर एग्जाम्पल Now I want to make one object, so I'm taking a rectangle. So you can see the properties are available here.
तो दिस इज योर आउटलाइन कलर, वहां पे आपका पेंसिल आ रहा है, इसको हम बोलते हैं द प्रॉपर्टी नेम इज स्ट्रॉ. क्या बोलते हैं? स्ट्रॉ. स्ट्रॉ का मतलब होता है आउटलाइन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रॉ? आउटलाइन. जो आपका नीचे वाला है इसको बोलते हैं फिल, जो आपने इनसाइड कलर फिल करना है, व्हाट एवर द कलर यू वांट टू फिल इनसाइड. एंड अगेन सेट द थिकनेस ऑफ अ लाइन हियर, सेट द स्टाइल ऑफ अ लाइन, ड्रैग द माउस पॉइंटर, यू विल सी अ रेक्टेंगल ऑन अ स्केच. ओके, आपको कितनी थिकनेस रखनी है लाइन की, दैट यू कैन इंक्रीज और डिक्रीज अकॉर्डिंगली. अब इसी के ऊपर मैं एक अलग से रेक्टेंगल ड्रॉ कर रही हूँ बाई टेकिंग द डिफरेंट कलर्स. You can take a gradients also. Gradients are also given. And choose the line style once again. Clear? Clear ho gaya? So this is the object that I have drawn on a stick. मैंने एक object draw कर लिया. अब ये है हमारे पास selection tool. सबसे ऊपर देखो arrow आ रहा है. This arrow is called a selection tool. Okay. Selection tool से क्या आ रहा है? देखो इधर. Look at the screen, everyone. What will happen if you will select an object using a selection tool? Using a selection tool, you are simply clicking. अब देखो मैंने इसको select किया. So this object will get selected. Selection tool is used for selecting the objects. What is the use of selection tool? For selecting the object, you will simply select the tool from the tool panel, click on the object that you want to select. So this way the object will get selected. Okay, आपको जिस भी object को select करना, भी right now मैंने कितने objects create करे यहाँ पे? Two objects, because two rectangles are there, तो दोनों rectangle दो different objects of different properties. Okay, तो आपको जिसको भी select करने, आपने simply उस पे click करना है, so that particular object will get selected. Now how you can edit it? आप इसको edit कैसे कर सकते हैं? So you can edit it. आपने suppose करो ऊपर वाले rectangle को edit करना है. I want to edit the rectangle that is placed above. Go to the modify menu again. Now under the modify menu, the command is modify menu, transform option. Under the transform, you will get various options for modifying that object. So you will see many options. Goresh, you are in the class. You are in the class. Hello. It's not a food break going on. Yes. So sit properly in the class, bache. Chalo. Look here now. How to? Yes, bache. How to modify the object? The object is inserted. We have selected the object using a selection tool. Go to the modify menu, then transform option. यहाँ पे आपके पास आ रहे flip vertical, flip horizontal, scale. Scale मतलब अगर आपने इसके size को increase या decrease करना है. So this is modification of the object. Modification means selection tool से सिर्फ एक select हो रहा है. ओके, सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट हो रहे हैं, लेकिन मॉडिफाई कैसे करेंगे? अब आप देखो, जब मैं सिलेक्ट करी थी तो सिंपल फोर कॉर्नर्स ही सिलेक्ट हो रहे थे, लेकिन जब मैंने इसको मॉडिफाई किया है तो आई कैन इंक्रीज और डिक्रीज, राइट? आप इसको जैसे मर्जी अपने हैंडल्स के थ्रू यू कैन चेंज इट्स पोजिशन. सो देयर आर सम अदर ऑप्शंस आल्सो इनसाइड द ट्रांसफॉर्म. अगर आपको इसको रोटेट करना है तो वी विल गेट द ऑप्शन फॉर रोटेटिंग एज वेल. आप इसको जहां पे प्लेस करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली. सो क्लियर? सो दिस इज द कमांड, इसको अंडरलाइन करो. मॉडिफाई मेन्यू, ट्रांसफॉर्म ऑप्शन, एंड वट एवर द ऑप्शन यू वांट टू मॉडिफाई फ्रॉम द मॉडिफाई ट्रांसफॉर्म. एंड फॉर एग्जाम्पल, अब मैंने यहाँ पे रोटेट एंड स्क्यू ऑप्शन ली है, तो आप देखो यहाँ से मैं इसको चेंज कर दू. आई एम रोटेटिंग इट. पहले मैंने स्केलिंग करी है. स्केलिंग का मतलब क्या होता है? इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग द साइज ऑफ एन ऑब्जेक्ट. जब आप साइज किसी के भी ऑब्जेक्ट का इंक्रीज कर रहे हो या रिड्यूस कर रहे हो. यहाँ पे अब मैंने सेकंड ऑप्शन मॉडिफिकेशन का क्या यूज किया है? रोटेटिंग. सो यू कैन रोटेट, एंड दिस इज कॉल्ड स्क्यूइंग. दिस इज कॉल्ड स्क्यूइंग.
क्लियर है? ये स्क्यू हो रहा है, मींस यू आर टिल्टिंग द शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट. क्लियर? जब आप ऑब्जेक्ट की शेप को टिल्ट कर रहे हो तो आप स्क्यूइंग कर रहे हो. अगर आपको रोटेट करना है तो दैट विल सिंपली रोटेट योर ऑब्जेक्ट. आप एक ट्राइंगल बनाओ, उसको फ्लिप करके देखो, यू विल गेट सम डिफरेंट काइंड ऑफ शेप. ओके, फ्लिप हॉरिजॉन्टल, फ्लिप वर्टिकल, स्क्यूइंग, स्केलिंग, रोटेटिंग, पांच ऑपरेशन मैंने भी आपको बताए हैं. ओके, मैंने उसको भी किया ना पहले, मैंने उसको भी किया. आप जिसको भी सिलेक्ट करोगे उसकी शेप वहां पे डिस्टॉर्ट होगी. तो क्लियर है मॉडिफिकेशंस कैसे करनी है? यू कैन ऑल्सो यूज द शॉर्टकट की फॉर दैट, दैट इज प्री ट्रांसफॉर्म टूल क्यू ऑप्शन. अगर आपको कमांड से नहीं करना तो सिंपली यू हैव टू प्रेस क्यू यूजिंग द प्री ट्रांसफॉर्म टूल. सो यू कैन सी दिस इज अ टूल अवेलेबल ऑन द टूल पैनल, प्री ट्रांसफॉर्म टूल. तो प्री ट्रांसफॉर्म टूल से भी आप ये ऑप्शन सेट कर सकते हैं. यू कैन स्केल इट, यू कैन रोटेट इट. ओके, एक मेथड है मॉडिफाई के अंदर, ट्रांसफॉर्म के अंदर जाके प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हैं. सेकेंड मेथड प्री ट्रांसफॉर्म टूल. थर्ड मेथड शॉर्टकट की ऑफ द प्री ट्रांसफॉर्म टूल इज क्यू. द शॉर्टकट की इज क्यू. क्लियर? एनी डाउट बच्चे? How to select the object, how to edit the object, this thing is clear. So you have 1 minute, take par ek rectangle draw karke dekh lo. Chalo, in the next lab we will do the practical. Okay.